ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं तैमूर कबीर इस वक्त आज़ाद कश्मीर से बराह रास्त मुखातिब हूँ। मेरे अक़ब में आप मंगला डैम देख सकते हैं, जहाँ पे आज़ाद कश्मीर के बड़े दरिया आके गिरते हैं। इस वक्त पूरे कश्मीर में बारिशों का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता 2 रोज़ से काफ़ी तेज़ बारिशें हो रही हैं। महकमा मौसमियात ने मज़ीद बारिशों की पेशन गोई की है। आज़ाद कश्मीर के बड़े दरिया, जिनमें दरियाए झेलम, जिसका फासला तकरीबन 750 किलोमीटर से ज़्यादा बताया जाता है। दूसरा बड़ा दरिया दरियाए नीलम, जिसका फासला 245 किलोमीटर है। दरियाए नीलम हमेशा सयाहों की तवज्जो का मरकज़ रहता है। दरियाए नीलम मुज़फ़्फ़राबाद 2 मील के मुकाम पे दरियाए झेलम के साथ मिलता है। तीसरा बड़ा दरिया दरियाए पुंछ, जो कि पीर पंजाल से कोटली के रास्ते होता हुआ आके मंगला डैम में गिरता है। इस वक्त तमाम दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। जैसा कि आपने सोशल मीडिया और टेलीविजन पे देखा होगा, आप बाखबर हैं इस तमाम तर सिचुएशन के। इसके अलावा मुकामी सतह पर तमाम नदी नालों में तुग़यानी है, जिसके बायस बहुत ज़्यादा जानी और माली नुकसान भी रिपोर्ट किया जा रहा है। तो इन दरियाओं के किनारों पे बसने वाले जितने भी लोग हैं, आबादियां हैं, वो अपने आप को महफूज बना लें। तमाम लोग एक दूसरे के साथ ताउन करें और इस हंगामी सूरत हाल में एक दूसरे की मदद करें। हमने एक चीज़ नोट की कि जब भी दरियाओं में सैलाब आता है, तुग़यानी आती है, पानी का फ्लो बढ़ जाता है, तो मकामी आबादियां अपना छोटा सा फ़ायदा हासिल करने के लिए दरियाओं के किनारों पे चले जाते हैं, वहाँ से लकड़ी पकड़ते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जितने भी लोग बाशऊर हैं, वो अपने तमाम रिश्तेदारों को, अपने हमसायों को और वो लोग जिनसे आप प्यार करते हैं, इस एक छोटे से फ़ायदे के लिए आपकी जान भी जा सकती है। अपने लोगों को एजुकेट करें, उनको अवेयरनेस दें और उन्हें इस चीज़ से महफूज रखें। इसके अलावा सुबह जम्मू कश्मीर से भी कुछ रिपोर्ट्स आई कि वहाँ पे क्लाउड ब्रस्ट हुआ, जहाँ पे मुख्तलिफ लोगों की जानें भी चली गईं। अल्लाह ताला तमाम लोगों की मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद करे और जो